बारिश हो गई थोड़ी देर के लिए, लेकिन तेज़ बारिश के साथ हवाएँ भी चलते हैं, तो जिसको बोलते हैं प्री मानसून शावर भी हम बोलते हैं, तो इस टाइप का होने का इम्कान है। गर्मी रहेगा, जैसे जम्मू में आजकल 30 38 37 38 यानी कि 37 या 38 डिग्री सेल्सियस चल रहा है जम्मू में, जो कि 1-2 डिग्री सेल्सियस एबो नॉर्मल है। तो ये अभी आने वाले दिनों में, खास करके कल आने वाले 2-3 दिनों में तो और बढ़ेगा, कम नहीं होगा। यानी कि इन कमिंग डेज टेम्परेचर इज लाइकली टू राइज फर्दर एंड दैट्स गोइंग टू बी in Jammu, or even we are expecting above normal temperature at least for next few days in Jammu. As far as Kashmir is concerned,